अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का जो हमारा टॉपिक है वो आर्टिकल्स के मुतालिक। ए एंड दा को हम आर्टिकल्स कहते हैं। इनके यूजेस आज पढ़ेंगे और कुछ ऐसे फैक्ट्स बता रहा हूं मैं आज आपको जो आपको पहले पता नहीं होंगे। सबसे पहले बताऊंगा कि इसमें से डेफिनेट आर्टिकल कौन सा है, इनडेफिनेट आर्टिकल कौन सा है, ए कहाँ इस्तेमाल होता है, एंड कहाँ इस्तेमाल होता है, दा कहाँ इस्तेमाल होता है और कहाँ इस्तेमाल नहीं किया जा सकता दा को। इसके डिफरेंट यूजेस हैं और दा पढ़ा जाता है या दी पढ़ा जाता है, इसका रियल नेम क्या है और इस तरह की बहुत सारी चीजें मैं आज आपको बताऊंगा। चलो सबसे पहले बात करता हूं कि इसमें से डेफिनेट आर्टिकल कौन सा है और इनडेफिनेट आर्टिकल कौन सा है। ए और एन को इनडेफिनेट आर्टिकल कहा जाता है। ए और एन को इनडेफिनेट आर्टिकल कहते हैं। उसकी वजह यह है कि ए और एन किसी भी आम चीज के साथ इस्तेमाल किया जा सकता है। इसी वजह से इसको इनडेफिनेट आर्टिकल कहते हैं। लेकिन दा को हम डेफिनेट आर्टिकल कहते हैं क्योंकि दा हमेशा खास चीज या खास नामों के साथ इस्तेमाल होता है। दूसरा अहम फैक्ट ये है, ए और एन और दा हमेशा नाउन के साथ इस्तेमाल होता है। नाउन के अलावा किसी भी चीज के साथ ए एंड दा इस्तेमाल नहीं कर सकते। तीसरा अहम फैक्ट, ए हमेशा काउंटेबल नाउन के साथ लगाया जाता है और एन हमेशा काउंटेबल नाउन के साथ लगाया जाता है। यानी कि ए और एन हमेशा काउंटेबल नाउन के साथ ही इस्तेमाल होता है, यानी कि ऐसा नाउन जिसको हम काउंट कर सकें। चेयर्स हैं, बुक्स हैं, कुछ ऐसी नाउन जिनको हम काउंट कर सकें, उनके साथ ही ए और एन का इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके अलावा ए एन का इस्तेमाल नहीं कर सकते। तीसरा अहम फैक्ट ये है कि एन हमेशा वावल साउंड के साथ इस्तेमाल किया जाता है। बच्चे अक्सर गलती करते हैं, वो समझते हैं ए ई आई ओ यू, अगर ये वावल लेटर हैं तो इन लेटर के साथ एन इस्तेमाल होता है। ऐसा नहीं है, वावल लेटर के साथ एन इस्तेमाल नहीं होता, वावल साउंड के साथ इस्तेमाल होता है। यानी कि कोई ऐसा नाउन, मिसाल के तौर पर एक पेन है नाउन और एक नाउन है एग। अब इसके साथ क्या आएगा, पेन के साथ क्या आएगा, एग के साथ क्या आएगा, पेन के साथ आएगा ए। अब पेन को जब उर्दू में लिखा जाता है तो पे आता है, वावल साउंड नहीं दे रहा। एग जो है जब इसके साथ एन आएगा, एग के साथ एन आएगा क्योंकि एग को जब उर्दू में लिखा जाता है तो अलिफ आता है। यानी कि इसको ऐसे आप बैकअप प्लान के तौर पर, यानी इसकी एक निशानी ये याद कर सकते हैं कि इसको जब उर्दू में लिखा जाए, ऐसा नाउन जिसको हम उर्दू में लिखें शुरू में अलिफ आ जाए, इसका मतलब वो वावल साउंड दे रहा है, उसके साथ हम एन लगाएंगे। दूसरा अहम फैक्ट, दा के बारे में एक अहम फैक्ट यह है कि दा हमेशा स्पेसिफिक चीजों के साथ इस्तेमाल किया जाता है। यानी कि खास चीजों के साथ, खास नाउन के साथ हम दा का इस्तेमाल करते हैं। दा का दूसरा इस्तेमाल यह है टू पॉइंट आउट, यानी किसी चीज की तरफ इशारा करने के लिए। यानी किसी चीज की तरफ इशारा करना हो, पॉइंट आउट करना हो किसी चीज को, तो हम दा का इस्तेमाल करते हैं। यानी कि कह दें दा चेयर, दा अली, दा असलम, दा मैन, यानी किसी चीज की तरफ इशारा करना हो, यानी किसी चीज की तरफ इशारा कर रहे हैं तब भी हम दा का इस्तेमाल करते हैं। तीसरा दा का इस्तेमाल यह है टू मेक स्पेसिफिक, यानी कि कॉमन नाउन को स्पेसिफिक बनाने के लिए, यानी आम नाउन को खुद से खास बनाना हो तब हम दा का इस्तेमाल करते हैं। यानी कि चेयर है, कॉमन नाउन है, लेकिन हम खुद से खास बना रहे हैं, दा चेयर कह रहे हैं। मिसाल के तौर पर मैं क्लास में एंटर हुआ, मैं कहता हूँ ब्रिंग मी अ चेयर। अगर एक आ चेयर कहा है तो उससे मुराद है जो मर्जी चेयर मुझे ला दें। अगर मैंने कहा है ब्रिंग मी द चेयर, दास चेयर से मुराद अब खास चेयर है, जो टीचर की चेयर है वो आपने ला कर देनी है। अब दा से मुराद एक खास चेयर है जो टीचर चेयर है। अब क्लास में एंटर होने के बाद अगर मैं कहता हूँ गिव मी आ बुक, अगर मैं कहता हूँ गिव मी आ बुक, तो ए बुक से मुराद है कोई भी किताब हो सकती है, कोई भी किताब दी जा सकती है मुझे। लेकिन अगर मैं कहता हूँ गिव मी द बुक से मुराद अब खास किताब है जो टीचर की बुक है, या मैं इंग्लिश का टीचर हूं तो मैं इंग्लिश पढ़ाता हूं तो उससे मुराद अब इंग्लिश की किताब होगी। अब एक और अहम फैक्ट, दा जो है कुछ नाउन के साथ दा इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, जैसे कंट्रीज नेम हो गए, सिटीज नेम हो गए, या नाउन हो गए, इंसानों के नाम हो गए, इनके साथ दा इस्तेमाल नहीं कर सकते। लेकिन अगर कहीं लगे हुए आपको नजर आ जाए तो हम पॉइंट आउट कर रहे हैं या उसको खुद से खास बना रहे हैं, इसी वजह से हम इस्तेमाल कर रहे हैं। अब दा के मुतालिक अहम बात यह है कि इसको दा पढ़ा जाता है या दी पढ़ा जाता है। अक्सर कंफ्यूजन रहती है कि इसको दा पढ़ा जाए या दी पढ़ा जाए, तो आज मैं क्लियर करूंगा। अब ये पेन लिखा हुआ है, ये एग है, इसको दा पेन पढ़ा जाएगा या दी पेन। अब इसको दी एग पढ़ा जाएगा या दा एग। याद रखिए, अगर दा के बाद कोई ऐसा वर्ड जिसका पहला लेटर कंसोनेंट लेटर हो, यानी कि वावल लेटर के अलावा जितने भी लेटर हैं कंसोनेंट लेटर कहलाते हैं, तब इसको दा पढ़ा जाएगा। अगर दा के बाद कोई ऐसा वर्ड आ जाए जिसका पहला लेटर वावल लेटर हो, तब उसको दी पढ़ा जाएगा। रिपीट कर रहा हूं, अगर दा के बाद कोई ऐसा वर्ड आ जाए जिसका पहला लेटर कंसोनेंट लेटर हो, तब उसको दा पढ़ा जाएगा। अगर दा के बाद कोई ऐसा वर्ड आ जाए जिसका पहला लेटर
वोवल लेटर हो तब उसको दी पढ़ा जाता है। उम्मीद करता हूं कि आज के कुछ फैक्ट्स जो मैंने आपको बताया आपको बहुत अच्छे लगे होंगे। उम्मीद करता हूं कि आज की वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। आज की जो मैंने अहम फैक्ट बताया वो भी आपको बहुत ज्यादा पसंद आए होंगे। थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग दिस वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो इसे ज्यादा से ज्यादा अपने फ्रेंड्स को शेयर करें और हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज।